इधर मड वोल्केनोस देखने आए हैं. They have dropped us in the middle of nowhere. It's a desert. It's an absolute desert where we are going. We're walking through. आप scenes देखें. It's completely barren, dry. यहाँ जब आएंगे ना, जूता, नो स्लीपर्स, नो क्रॉक्स, शूज़ पहन के आइए. हो सके तो स्पोर्ट्स शूज़ पहन के आइए. It is a really, really wild land. Middle of nowhere. Middle of the desert. I think this place was part of many nomadic civilizations. This one is baby, just started. After 30, 40 years will be like this one. Okay, so after that it will become okay. This is all. कुछ 10-12 वॉल्केनोज हैं यहाँ पे. कुछ छोटे कुछ बड़े. ये छोटे हैं, जैसे ये बच्चा है अभी. 3-4 साल में ये ऐसा बन जाएगा, पहाड़ बन जाएगा, डिपॉजिट. ये कुछ पुराने हैं. बड़े बड़े वोल्केनोज हैं और 10 बच्चे हैं. बच्चे छोटे छोटे वोल्केनोज हैं मिलके. हाँ, 20-30 तो हो ही जाएंगे, इतने सारे हैं. तो वही है, ये लावा नहीं है, ये कीचड़ है. दिस इज मोल्टन मड एंड इट्स परफेक्टली सेफ. मतलब देयर इज नो रिस्क ऑफ बर्निंग. ऐसा अंडमान में भी है, बट द ओनली थिंग इज सम ऑफ देम मे हैव मोर गैस डिपॉजिट्स इन देम. And it may explode spewing rocks, so that can be a bit dangerous. But yeah, no life risk as well. But yeah, another thing is don't walk on them. Don't get too, I mean, if you start to walk where the crater is, you may cave in. You will not die, but your clothes will all get full of mud and dirty. It's absolutely barren land. It's the middle of a desert. It's otherworldly. It's really otherworldly. बहुत वीराना सा जगह है. दूर दूर तक कुछ भी नहीं है. वहाँ पे कुछ पहाड़ है, पूरा रेगिस्तान है. इधर आइए, मस्त जगह है. इसको हम सुंदर नहीं कह सकते. We can call it dangerously beautiful. The stadium. This is stadium. Europa League final, Chelsea versus Arsenal. I had tickets, but I didn't get visa. I have to sell them. So I'm coming now. अभी हम लोग गोबुस्तान से बाकू सिटी में आए. यहाँ से हम लोग जाएंगे आतिशगाह. उससे पहले लंच के लिए यहाँ पे रुके हैं. यहाँ पे दे रहे हम, यहाँ पे मैंने लिया राइस और लैम, यहाँ का मशहूर लैम.
यहाँ पे बीफ है, चिकन है, लैम्ब है, वेजिटेरियन ऑप्शंस भी है, उज़्बेक पिलाव है, यहाँ राइस बहुत खाते हैं लोग, वो भी है, चपाती ले सकते हैं, उज़्बेक बड़े बड़े मोटे मोटे सेंट्रल एशियन चपाती है, सैलड्स है, पिकल्स है, फ्रूट्स है, बहुत फ्रूट्स खाते हैं ये लोग। मल्टी क्विजी मतलब सेंट्रल एशियन, ईरानियन, टर्किश रेस्टोरेंट है, मस्त अच्छा लग रहा है, सही जगह है। ये पूरा सारा रेस्टोरेंट है। अच्छा हैदराबाद से ये गुरमुखी है, दिस इज गुरमुखी, सिख राइटिंग, पंजाबी राइटिंग, Sanskrit. नो द फायर वर्शिपर्स, द फायर वर्शिपिंग रिलीजन ज़ोरास्ट्रियनिज्म स्टार्टेड। तब ये जगह ईरान, ग्रेटर, दिस वाज पार्ट ऑफ ग्रेटर ईरान बैक देन। वो हम जो ईरानी बोलते हैं ना इन लोगों को, उनके जो एंसेस्टर्स थे वो यहीं से आए थे, तब ये पूरा जगह ईरान था। और ये जो है ये शमशान घाट है, जो हिंदू लोग हैं, हिंदू ट्रेडर्स जो यहाँ आते थे, अगर उनकी देहांत हो जाए तो उनको जला दिया जाता था, तो ये बेसिकली ये शमशान घाट है। और ये है एक और इटर्नल फ्लेम, फायर वर्शिपर्स के का सिंबल। सच में इट्स अ वेरी वेरी इम्पोर्टेंट प्लेस कल्चरली, रिलीजियसली, पॉलिटिकली, इसलिए सबसे ज़्यादा इंडियन टूरिस्ट यहाँ मिलेंगे। हर जगह यहाँ पे संस्कृत है, पंजाबी स्क्रिप्ट है,